दोस्तों, छींक सभी को आती है। बस फ़र्क इतना है कि कोई ज़ोर से छींकता है तो कोई धीरे से। छींक के आने के भी कई रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि सर्दी जुकाम, सांस लेते वक्त नाक में कुछ चला जाना, या फिर कभी कभी सब्जी में छोंक लगाने के बाद भी छींक आ जाती है। लेकिन सिंपल सी दिखने वाली छींक में कई सारे राज छुपे होते हैं। जैसे कि छींक आते वक्त हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है और छींक को रोकने से जान तक जा सकती है। जी हाँ, ऐसा ही एक और राज भी है, जिसके अनुसार छींक आते वक्त हमारी आंखें बंद हो जाती है। और ये आपने भी जरूर नोटिस किया होगा। पर सोचा है कि आखिर ये क्यों होता है? जवाब होगा नहीं। दरअसल आंख खोलकर छींकना बहुत मुश्किल है, या यूं कहे कि नामुमकिन है। वो इसलिए क्योंकि जब हमें छींक आनी होती है तो हमारा दिमाग हमारे फेफड़ों को गाइड करता है कि नाक में कोई कण फंस गया है, जिसको निकालने के लिए फेफड़ों को तेजी से ज़्यादा हवा बाहर फेंकनी पड़ती है। अब क्योंकि हमारी आँख, नाक, चेहरे और मुंह की सभी नसें आपस में जुड़ी हुई हैं और एक दूसरे को बेहतर तरीके से कंट्रोल करती हैं, तो दिमाग का वो संदेश आँखों तक भी पहुँच जाता है और इसीलिए छींक आते वक्त हमारी आँखें बंद हो जाती हैं। क्या आपको इस रात का पहले से पता था? कमेंट में ज़रूर बताएं। और ऐसी ही मज़ेदार और इन्फॉर्मेशन से भरी वीडियोज़ को सबसे पहले देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। धन्यवाद।